हाय दोस्तों, मैं कुलदीप सिंह आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि अगर आपका पंखा 3 तार वाला है और उल्टा घूम रहा है तो हम इसे सीधा कैसे चलाएं। तो चलो हम घुमा कर देख लेते हैं उसको। तो दोस्तों पंखा उल्टा घूम रहा है। तो हमें ज़्यादा कुछ नहीं कहा, बहुत ही सिंपल काम है इसमें। इसमें जो इसमें 3 तारें लगी होती हैं, ये लाल, पीली और काली। तो लाल वाली जो तार है वो वहीं पे लगी रहेगी, इसको हम नहीं छुएंगे। और इसमें जो पीली और काली तार है इसको हम ऊपर से नीचे कर देंगे। जो पीली तार बीच में है ये किनारे पर कर देंगे, और जो किनारे पर काली तार है ये हम बीच में लगा देंगे। बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है। तो हम कस के देख लेते हैं दोनों तारें। हम पेंच को कस लेते हैं। दोनों तारों को अच्छी तरह से कस लेते हैं, लूज नहीं होना चाहिए तार। उसके बाद में हम पंखे को ऊपर उठाकर बिजली में लगाकर देख लेते हैं। ये देखो पंखा हमारा सीधा घूमने लगा है। तो थैंक्स दोस्तों।